बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, आप मेरा यूट्यूब चैनल देखें। मैं हूं सैयद कासिम गिलानी। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, आज आपके साथ 3 जो इशूज़ हैं वो डिस्कस करने हैं। पहला इशू जो है वो पाकिस्तान में, क्योंकि इलेक्शन तो हो गए, गवर्नमेंट भी बन गई, बाई इलेक्शन होते रहे जो रिसेंटली 19 मई को बाई इलेक्शन हुआ मुल्तान में 148 में, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। दूसरा जो इशू है वो 19 मई को ही ईरानी सदर इब्राहिम रईसी शहीद हो गए फिज़ाई हादसे में, उसके ऊपर भी थोड़ा बात करेंगे। तीसरा जो है शायर अहमद फराद को गिरफ्तार कर लिया गया है, उस पर भी थोड़ा बात करेंगे। पहले आ जाते हैं जो मुल्तान में बाई इलेक्शन हुआ उस पर। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, ये जो मुल्तान का बाई इलेक्शन था, ये साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म सैयद यूसुफ़ रज़ा गिलानी के सेनेटर बनने और चेयरमैन सेनेट बनने के बाद ये नशिस्त खाली हुई थी, तो इस पर बाई इलेक्शन था। अब आपको ज़रा हिस्ट्री बताएं कि जो जनरल इलेक्शन हुआ था उसमें यूसुफ़ रज़ा गिलानी बमुश्किल 290-95 वोटों से जीते थे। जब थोड़ा रिकाउंटिंग हुई तो वो फर्क जो था डिफेंस 104 वोटों का रह गया, यानी 1-on-1 मुकाबला था। अब जब बाई इलेक्शन हुआ तो यूसुफ़ रज़ा गिलानी साहब ने अपने बेटे की कैंपेन सर्किट हाउस में बैठ के चलाई। चेयरमैन सेनेट थे, वहाँ पर लोगों से मिलते रहे, इंतजामिया उनके साथ थी, सरकारी वसाइल का इस्तेमाल हुआ। जबकि दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब जेल में थे। शाहरुख कुरैशी साहब मुल्तान में एक बड़ा वोट बैंक रखते हैं और वैसे में भी हैं, वो भी जेल में थे। तो इस वजह से तहरीक इंसाफ यानी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को एक थोड़ा बैकफुट पर जाना पड़ा। लेकिन फिर भी तवक्को की जा रही थी कि बैरिस्टर तैमूर अल्ताफ मलिक एक अच्छा मुकाबला करेंगे और हो सकता है कि तहरीक इंसाफ ये सीट जीत जाए, क्योंकि जो इस हल्के का रू है उसमें सिकंदर याद बोसन साबिक़ वफाकी वजीर हैं, वो यूसुफ़ रज़ा गिलानी के मुकाबले में हमेशा इलेक्शन लड़ते रहे। इनके बेटे को भी उन्होंने शिकस्त दी, इनके भाई को भी उन्होंने शिकस्त दी, तो वो एक बड़ा नाम है। उन्होंने अपना जो वेट था वो बैरिस्टर तैमूर अल्ताफ के कवड़े में डाल दिया। इलेक्शन हुआ और रिजल्ट सामने आए तो उसने यूसुफ़ रज़ा गिलानी साहब के जो बेटे हैं सैयद अली कासिम गिलानी, वो 34,300-500 फिक्र साड़े हैं, उसकी लीड से जीते। ये एक यानी तहरीक इंसाफ के लिए भी बड़ा धचका था। वो इसे प्री पोल हीलिंग भी करार दे रहे हैं कि यूसुफ़ रज़ा गिलानी साहब ने खुद सरकारी वसाइल का इस्तेमाल किया और बैठ के कैंपेन चलाई। दूसरा यह है कि वो कहते हैं कि मोहसिन नकवी साहब एक हफ्ता पहले मुल्तान में गिलानी हाउस आए तो उन्होंने पहले ही बता दिया था कि आपका जो बेटा है वो 34-35 हज़ार वोटों से जीते था, यानी ये गेम भी नकवी साहब ने डाली है। मोहसिन नकवी का जो कैरेक्टर सामने आया है इस सारे सिनेरियो में, चाहे वो जनरल इलेक्शन हो या बाई इलेक्शन, वो बहुत खतरनाक है, स्याह बाब है मोहसिन नकवी जो आपका। जबकि यूसुफ़ रज़ा गिलानी साहब का जो एक लेवल लगा हुआ था कि वो नीट एंड क्लीन सियासत करते हैं, वो भी लेवल उतर गया है। आज तो उन्होंने इदारों को साथ मिला के अपना काम कर लिया, लेकिन आने वाले इलेक्शन में क्या करेंगे ये उनके लिए ज़माई फिक्रिया है। दूसरा जो इशू बहुत बड़ा हुआ इंटरनेशनल लेवल पर, वो के सदर इब्राहिम रईसी साहब फ़ज़ाई हादसे में शहीद हो गए। उनके साथ अज़रबैजान के गवर्नर, ईस्ट अज़रबैजान के, ईरान के वज़ीर ख़ारजा, जबकि दूसरे ऑफिशियल्स भी शामिल थे। तो ईरान ने फौरी तौर पर रद्द-ए-अमल देते हुए इसे मौसम की खराबी और फ़ज़ाई हादसा करार दिया। लेकिन ईरान ही के साबिक़ वज़ीर ख़ारजा हैं जवाद ज़रीफ़ साहब, वो इसे अमेरिका पर ब्लेम कर रहे हैं कि इसमें अमेरिका जिम्मेदार है। अब जो हेलीकॉप्टर इस्तेमाल हुआ, वो हेलीकॉप्टर आपको अगर पता हो कि ईरान पर पाबंदियाँ हैं, वो हेलीकॉप्टर ईरान इनकलाब जो आया था वो उससे पहले के हैं, उनके पास जो हेलीकॉप्टर्स हैं, जहाज़ हैं। अगर अमेरिका उनको कोई इस तरह की टेक्नोलॉजी ना देना चाहे किसी मुल्क को, तो वो इस तरह की टेक्नोलॉजी नहीं दे सकता। तो ये कंट्रोवर्शियल थी, चीज़ें हैं। ओके, दूसरा प्रेसिडेंट का हेलीकॉप्टर था, उसे ठीक होना चाहिए था। 3 हेलीकॉप्टर उस वक्त उड़ान भरते हैं और वो 2 अपनी मंजिल पर इजीली सही लैंडिंग कर लेते हैं, जबकि वो क्रैश लैंडिंग की कोशिश की गई और वो हुआ। जबकि कुछ लोग इसे इसराइल की साजिश भी करार ले रहे हैं। अब ये तहकीकात सामने आएंगी तो पता चलेगा। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, शायर अहमद फराद को अब उनके घर से रात 1 बजे उठाया जाता है। दूसरे दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन दायर होती है और मोहसिन अख्तर कैन साहब बुलाते हैं, लेकिन कोई इसकी जिम्मेदारी कबूल नहीं करता। फिर वो ISI और MI ये दूसरी एजेंसीज को कहते हैं, सेक्रेटरी दाखिला और सेक्रेटरी खारजा को कहते हैं, सेक्रेटरी दिफा को, सॉरी। लेकिन कल उनकी तरफ से भी जो स्टेटमेंट आई, जो जवाब जमा कराया गया, वो यही है कि ISI वाले कहते हैं कि हमारे पास नहीं है। तो मोहसिन अख्तर कैन साहब ने यही कहा है कि ये बात तय कर दें कि ये मुल्क एस्टेब्लिशमेंट ने चलाना है, ISI ने चलाना है या आइन और कानून के तहत चलना है। उनका जो जिस नज़म पे मीडिया में आ रहा है, रिपोर्ट हो रहा है कि उनको उठाया गया, वो एक नज़म है जिसका एक बंद मैं पढ़ता हूँ। वो है, उठाने अपनी मर्जी से सोचता है इसे उठा लो, उठाने वालों से कुछ जुदा है उसे उठा लो। ये नज़म थी जिसकी बना पर उन्हें उठाया गया, लेकिन अभी तक उनका कोई पता नहीं चल रहा। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, कल तक दीजिए इजाज़त, कल फिर हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।